मुझ पे कायम रहना है। मैं हमेशा कायम रहा स्टार्क। चलो जल्दी उठो, तुम्हें अपने परिवार से मिलना है। मेरी फैमिली मर चुकी है, मैं अब जाकर उनसे मिलूंगा। फिक्र मत करो, मैं यही चाहता था, हमेशा यही चाहता था। शुक्रिया, तुम्हें मेरी जान बचाई। अपनी जिंदगी बर्बाद मत करो स्टार्क। Caminhem przez tu tam, fotografii